ये मेरे मित्र नत्थू जी हैं। अब ये रिटायर होने वाले हैं, शायद इसका 1 महीना रह रहा होगा। रेलवे डिपार्टमेंट में सर्विस की है इन्होंने, मैंने भी इनके साथ सर्विस की है। मैं तो अभी 2 साल हो गए हैं, रिटायर हो चुका हूँ। ये अभी इसकी कुछ पेंडिंग रही सर्विस। अभी मैं इनके पास आया था तो इन्होंने अपने कुछ अनुभव शेयर करना चाह रहा था। वो कहने लगे भी जिस टाइम डेंगू चला था या प्लेट वगैरह जो गड़ जाती है ना, इसके काफ़ी मैंने दवाइयाँ दी है और मैं चाहता हूँ कि इन दवाइयों को शेयर कर दो, किसी का काम आ जाए, ताकि इस फार्मूले को पब्लिक को बताया जा सके। आपने जो डेंगू की दवाई दी थी प्लेट घटने की, उसमें क्या क्या माल डालते हैं? अजवाइन 100 ग्राम, 100 ग्राम मेथी, 100 ग्राम मेथी, आधा किलो गिलोय के बेल के टुकड़े, आधा किलो गिलोय बेल के टुकड़े, पाइया नीम के पत्ते, पाइया नीम के पत्ते, और उसमें 200 ग्राम मिश्री, 200 ग्राम मिश्री धागे वाली डालनी है। 10 ग्राम ये काला नमक, 10 ग्राम काला नमक डालना है। ये डाल के उसको 1 घंटा उबालना है। के उसको उबालो। 2 किलो पानी डाल के 2 किलो पानी में उबाल दो। हाँ, उबाल के कुकर में सीटी मिटाओ। 2 अच्छा। 4 8 10 सीटी मारो, 8-10 सीटी बना के तैयार कर ले। उतारो। उतारने के बाद उसको ठंडा हो जाएगा। अच्छा, ठंडा कर लिया जी। ठंडा होने के बाद उसको छाननी से छानना है। ठीक है जी। उसको कूटना नहीं है। अच्छा, कूटना नहीं, इसको छान लो। मीचना नहीं है, कूटना नहीं है, कुछ छेड़ना ही नहीं है उसको छान लो बस, पानी को छानना। पानी को छान के वो जो कबाड़ होता है वो ऐसे शुद्ध जगह में फेंकना है। ठीक है। किसी का पैर ना लग जाए। हाँ। और जो अपना माता रानी का नाम ले लो, जो आप मानते हो बात है। उसको कितनी मात्रा में लेना है? छोटे बच्चे को 1 चम्मच, छोटे को 1 चम्मच, जो अभी महीने 2 महीने का। और जो बड़ा हो? बड़ा साल से ऊपर होकर 2 चम्मच दे दो। साल से 2 दे दो। हाँ। और जो बड़ा हो, 30 से बड़ा हो, 35-40 साल का, 35 साल होता है वो, तो जैसे हम चाय पीते हैं 1 कप दे दो। चाय पीते 1 कप दे दो उसको। ये कितने दिन देनी है हमने? बस जो आपने सुबह और शाम, दूसरे दिन, सुबह शाम दूसरे दिन, 2 दिन ही काफ़ी है। 2 दिन का प्लेट बढ़ जाएगा। लड़का बोलने लग जाएगा, मरीज बोलने लग जाएगा। बुखार भी नहीं रहेगा उसको? बुखार नहीं रहा, वो शरीर दर्द होता है, सारा जो जुरी सी होती है, सिर दर्द होता है, छींक आता है, गला बंद होता है। अच्छा। और खांसी होता है, जुकाम होता है, ये सब ठीक करेगा। वायरल बुक अब चल रहा है, वो भी ठीक करेगा। वायरल जो आजकल चल रहा है वो भी ठीक हो जाएगा उससे। ये सरकारी डॉक्टर आया था मेरे से पूछने के लिए। ठीक है, ठीक है, ठीक है। मैंने नहीं दिया उसको, कि वो धंधा बना देगा। और पैसे लेंगे ना? हाँ, पैसे लेंगे। ये पैसा लेना नहीं है, ये तो फ्री सेवा है बस। फ्री सेवा है। और किसी भाई ने ये वीडियो से पता लगेगा तो आप उसमें धंधा नहीं बनाना, पब्लिक की सेवा करनी है बस। ये बात मैं भी कह रहा हूँ, ये भाई भी कह रहा है, इसलिए अपनी बात किसने बताया है, ताकि लोग इससे पैसे ना कमाएं। हम भी इसको जनहित में भेजेंगे, किसी भाई को फायदा हो तो बना लो, अपना जीवन बचा लो। हाँ, हमें फिर कॉल करो, आपने बनाया है। अच्छा। हमें धन्यवाद चाहिए बस। चलो, मैं आपका नंबर डाल लूँगा वीडियो में फिर, ठीक है ना? ठीक। ओके।